दोस्तों, ये लड़की हेयर ड्रायर में गुलाबी कलर को भर रही होती है और ये लड़की पूरे कलर को अच्छी तरह से भर के कपड़े से इसको साफ करने लगती है और पास में रखी तौलिया को भी लाल कलर से पूरा गंदा करके वहीं पास में उसको मुंह पोंछने के लिए टांग देती है, क्योंकि इसकी बहन पास में ही बाथरूम में नहाने गई है। और फिर लड़की जब नहाकर बाहर आती है तो इसको बिल्कुल भी पता नहीं होता है कि इसकी बड़ी बहन ने हेयर ड्रायर के अंदर कलर को भर रखा है और ये लड़की अपनी ही धुन में लगी रहती है। तभी ये लड़की अपने बालों को सुखाने के लिए हेयर ड्रायर का इस्तेमाल करने वाली ही होती है। लेकिन आगे जो इस लड़की के साथ भयानक सीन हुआ उसे देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले एक तरफ है पैसा और दूसरी तरफ है माँ बाप। आप किसको पसंद करोगे? माँ बाप को पसंद करने वाले इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लास्ट में जैसे ही लड़की ने हेयर ड्रायर का इस्तेमाल बाल सुखाने के लिए किया तो लड़की का पूरा मुंह लाल हो गया।